हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। आशा करता हूँ आप सब ठीक ठाक है। आज आपके सामने जो प्रोडक्ट लाया हूँ उसका मॉडल नंबर है स्टेंजर PBT701। PBT का मतलब है पावर बूस्टर एम्पलीफायर और ये एक 700 वाट का मोनो PA एम्पलीफायर है। अब चलते हैं एम्पलीफायर की फॉन्ट इंटरफेस की तरफ। ये है ओरिजिनल स्टेंजर का ब्रांडिंग, इसमें सिर्फ स्टेंजर लिखा हुआ आता है। मॉडल नंबर PBT701 लिखा हुआ है। ये है एम्पलीफायर का मेन पावर ऑन ऑफ स्विच। इस स्विच के अंदर एक इंडिकेटर लगा हुआ है। ऑन करते ही इंडिकेटर ग्लो होने लगता है। ठीक उसके ऊपर है सर्किट ब्रेकर स्विच। एम्पलीफायर की फॉन्ट में एयर पास होने के लिए एक बड़ा सा एयर वेंटिलेशन दिया है। ये है एम्पलीफायर का मास्टर वॉल्यूम। इस वॉल्यूम से ही एम्पलीफायर की आवाज़ कम या ज़्यादा होता है। ठीक उसके पास है बेस का वॉल्यूम। इसका मतलब है इस वॉल्यूम से आप लो फ्रीक्वेंसी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ये है मिड का वॉल्यूम। मिड का मतलब है मीडियम रेंज फ्रीक्वेंसी वॉल्यूम। इस वॉल्यूम को कम या ज़्यादा करके आप आवाज़ की शार्पनेस को या वोकल को कंट्रोल कर सकते हैं। ये है ट्रिबल का वॉल्यूम। इसको कम या ज़्यादा करके आप हाई फ्रीक्वेंसी को कंट्रोल कर सकते हैं। इस वॉल्यूम से आप 10 किलोहर्ट्ज़ फ्रीक्वेंसी को अप या डाउन कर सकते हैं। ये है रेड कलर में बॉक्स और हॉर्न सिलेक्टर स्विच। स्विच को प्रेस करने से बॉक्स और अनप्रेस करने से हॉर्न सिलेक्ट होता है। स्विच को हॉर्न साइड करने पर बेस कम हो जाता है और ड्राइवर यूनिट से परफॉर्म करता है। ये है पावर ऑन इंडिकेटर। उसके पास है ओवरलोड इंडिकेटर और उसके पास है टेम्परेचर इंडिकेटर और उसके पास है म्यूज़िक लेवल इंडिकेटर। एम्पलीफायर की फॉन्ट एल्युमिनियम प्लेट से बना हुआ है और इसका पेंट भी बहुत ज़बरदस्त है। ये एक हेवी वेटेड एम्पलीफायर है। इसका वेट है 25.5 kg अप्रॉक्स। अब चलते हैं एम्पलीफायर की बैक व्यू की तरफ। ये एम्पलीफायर की ओवरऑल बैक व्यू है। देखते हैं बैक व्यू में क्या क्या इंटरफेस मिलता है। बैक साइड में भी स्टेंजर का ब्रांडिंग है और उसका मॉडल नंबर मेंशन किया है PBT701। ये है एम्पलीफायर की सीरियल नंबर और बारकोड। ये स्टेंजर का होलोग्राम है। ये ओरिजिनल की पहचान होती है। स्टेंजर ऑडियो मेड इन कलकत्ता। ये है अर्थ टर्मिनल। ग्राउंड करने के लिए ये टर्मिनल होता है। ठीक उसके पास है AC पावर सप्लाई कॉर्ड। एम्पलीफायर को चलाने के लिए 230 वोल्ट 50 से 60 हर्ट्ज AC पावर सप्लाई देना होता है। एम्पलीफायर को ठंडा रखने के लिए 4 इंची हाई स्पीड वाला फैन लगाया गया है। आप देख सकते हैं ये रेक्सीनोड का फ़ैन है और 230 वोल्ट डायरेक्ट AC से ये फ़ैन ऑपरेटेड है और इस फैन अंदर से बाहर की तरफ हवा को फेंकते हैं। ये है लाइन इनपुट जैक। इस जैक से एम्पलीफायर में ऑडियो इनपुट होता है। लाइन इनपुट में इनपुट देके आप लाइन आउटपुट जैक से आउटपुट लेके अदर एम्पलीफायर को कनेक्ट कर सकते हैं। ये है आउटपुट टर्मिनल। कॉमन 2 ohms और 4 ohms आउटपुट टर्मिनल ओम्स मैचिंग वाला टर्मिनल होता है। इस एम्पलीफायर से आप अगर 4 8 ohms का स्पीकर पैरेलली कनेक्ट किया है तो कॉमन और 2 ohms में लगा के चला सकते हैं।
और अगर दो स्पीकर 400 वाट का चलाना चाहते हैं तो कॉमन और 4 ohms में लगा के चला सकते हैं। दो फीडबैक मॉनिटर को आप कॉमन या 4 ohms में लगा के आसानी से चला सकते हैं। ओहम्स मैचिंग वाला टर्मिनल के ठीक नीचे ही लाइन आउटपुट वाला टर्मिनल मिलता है। इसमें कॉमन 70 वोल्ट और 100 वोल्ट वाला लाइन आउटपुट मिलता है। ड्राइवर यूनिट की दूरी अगर कम हो तो लाइन मैचिंग ट्रांसफार्मर को यूज़ करके कॉमन और 70 वोल्ट में लगा के चला सकते हैं। और अगर ड्राइवर यूनिट को बहुत दूर तक लगाना हो तो कॉमन और 100 वोल्ट में लगा के चला सकते हैं। मैं इसमें कॉमन और 2 ohms में ऑयल लगा के रखा हूँ। मैं इसमें 300 वाट का 2 डबल टॉप चलाता हूँ। ये था एम्पलीफायर का ओवरऑल बैक व्यू। अब चलते हैं साइड व्यू और इंटरनल पार्ट्स की तरफ। मैं हमेशा एम्पलीफायर को फ्लाइट केस में यूज़ करता हूँ, इसीलिए हैंडल खोल के रखा है। ये है एम्पलीफायर की साइड व्यू। आप देख सकते हैं साइड में वेंटिलेशन दिया हुआ है एयर पासिंग होने के लिए। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसीलिए मैंने पहले से ही ऊपर का ढक्कन का नाट खोल के रखा हो। दोस्तों, आप जानते हैं स्टेंजर PVT 701 एक बहुत पॉपुलर एम्पलीफायर है। इस एम्पलीफायर का RMS पावर आउटपुट 700 से 1000 वाट का है। दोस्तों, आप सभी जानते हैं ओरिजिनल स्टेंजर एम्पलीफायर कलकत्ता का बना हुआ होता है। ये है एम्पलीफायर का मेन पावर सप्लाई ट्रांसफार्मर। इसमें से 50050 AC पावर सप्लाई निकलता है। बाद में 2 रेक्टिफायर से DC करंट में पावर कन्वर्ट होता है और फिल्टर कैपेसिटर में पावर फिल्टर होता है। एम्पलीफायर डुअल पावर सप्लाई पे चलता है। ये है ग्राउंड की टर्मिनल और ये है पॉजिटिव की टर्मिनल और ये है नेगेटिव की टर्मिनल। ग्राउंड, पॉजिटिव और नेगेटिव पावर सप्लाई पे ये चलता है। इस फिल्टर कैपेसिटर का नंबर है 10,000 MFD 85 वोल्ट। ये है एम्पलीफायर का ट्रांजिस्टर मॉड्यूल। इस मॉड्यूल के अंदर मेटल ट्रांजिस्टर 2N3773 लगा हुआ है। एक साइड 10 और एक साइड 10, टोटल 20 पीस ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। फ्रेंड, देख सकते हैं मॉड्यूल की ऊपर की तरफ 5 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और नीचे की तरफ 5 ट्रांजिस्टर लगा हुआ है। और इसका इमीटर में जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है वो है 2 ohms 5 वाट का। इस मॉड्यूल के दूसरे साइड में भी सेम उसी तरह 10 पीस ट्रांजिस्टर लगा हुआ है और इमीटर रेजिस्टेंस का नंबर भी सेम है। ओरिजिनल स्टेंजर PVT 701 में आज भी मेटल ट्रांजिस्टर 2N3773 लगा हुआ होता है। ये है टेम्परेचर स्विच। मॉड्यूल ओवरहीट होने से ये स्विच एम्पलीफायर को काट कर देता है और फ्रंट में येलो LED ग्लो होता है। मॉड्यूल ठंडा होने पर वापस से एम्पलीफायर ऑन हो जाता है। ये है एम्पलीफायर का आउटपुट ट्रांसफार्मर। इस ट्रांसफार्मर से ही ओम्स वाला टर्मिनल पर आउटपुट जाता है और लाइन आउटपुट टर्मिनल पर भी आउटपुट जाता है। ये है एम्पलीफायर का मेन ड्राइवर बोर्ड। इस ड्राइवर बोर्ड से ही पावर ट्रांजिस्टर ड्राइव होके आउटपुट सिग्नल को बनाता है। ये है LED सिग्नल बोर्ड जो ऊपर की तरफ लगा हुआ है।
और उस बोर्ड के ठीक नीचे लगा हुआ है मास्टर बेस मिड ट्रिबल बोर्ड। एम्पलीफायर में ओवरलोड और शॉर्ट सर्किट प्रोटेक्शन के लिए एक 5 एम्पियर का सर्किट ब्रेकर स्विच लगाया गया है। दोस्तों, ये एम्पलीफायर 2012 का है। आज तक कोई भी पार्ट्स इसका चेंज नहीं किया है, सिर्फ मास्टर वॉल्यूम को छोड़ के। इस मॉड्यूल में फैन बाहर की तरफ हवा को निकालता है। दोस्तों, स्टेंजर एम्पलीफायर बहुत ही ज़बरदस्त रफ एंड टफ एम्पलीफायर होता है। दोस्तों, ये है स्टेंजर का ओल्ड PVT 701। आप अगर PVT 701 न्यू मॉडल का रिव्यू देखना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए सभी दोस्तों को बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों, वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करके चैनल को सपोर्ट करिए। आप चलते हैं एम्पलीफायर की लाइव साउंड टेस्टिंग की तरफ। दोस्तों, कॉपीराइट की वजह से मैं हिंदी गाना नहीं प्ले कर सकता हूँ, इसीलिए NCS का सॉन्ग प्ले कर रहा हूँ। आप हमेशा हंसते, खिलते और मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।